कभी छोटे हाथी को ध्यान से देखा है? उसकी सबसे पहली लाइफ प्रॉब्लम क्या होती है? अपनी ही सूंड को संभालना। जन्म के बाद उसे पता ही नहीं होता कि ये लंबी चीज करती क्या है। चलते चलते सूंड पैर के नीचे आ जाती है। कभी वो खुद ही सूंड पर गिर जाता है और ऊपर से वो कंफ्यूज लुक, ये मेरे साथ ही क्यों हो रहा है? पानी पीना और भी मजेदार। जहाँ बड़े हाथी सूंड से पानी खींचकर शान से पीते हैं, वहीं छोटा हाथी सीधा झुककर मुंह से पानी पीने की कोशिश करता है, क्योंकि उसे अभी तक सूंड वाला फीचर चलाना नहीं आता। पहले पहले तो वो सूंड ऐसे घुमाता है जैसे नया नया मोबाइल मिला हो और समझ ना आए कौन सा बटन दबेगा, लेकिन धीरे धीरे प्रैक्टिस से सब ठीक हो जाता है। कुछ महीनों बाद यही सूंड उसकी सबसे बड़ी ताकत बन जाती है, खाना उठाने में, नहाने में और खतरे से बचने में। और ये छोटी छोटी मस्ती भरी गलतियां ही उसे जंगल का असली पावरफुल जायंट बनाती हैं।